हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo Y200 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को ना रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा ये वाला। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये बटन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होके ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का जो स्टेटस बार है इसे ओपन करना है। इसमें आप अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड को फ़ोन से हटा के रखना है, ठीक है? और अगर आपके फ़ोन का ब्लूटूथ जो है दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड रहता है, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती, तो ब्लूटूथ को ही बंद रखना है। और अगर आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी बंद करके रखना है। और अगर आपके फ़ोन में जो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है, ये भी अगर आपकी चालू है तो इसे भी आपको बंद कर देनी है। ये जो मैंने आपको स्टेटस बार में 4 सेटिंग बताई ना, इन चारों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन चारों सेटिंग को बंद रखना है। इन चारों सेटिंग को तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय बंद करके रखना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपको फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड आना है, यहाँ पर आपको इस सिस्टम अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो ध्यान रखना है, स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको इस सेटिंग में लेकर आएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करनी है। अगले पेज में सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो दोस्तों, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना क्या है? देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं, ठीक है?